तो आज हम बना रहे हैं सूजी का शीरा, जो कि सर्दियों में बड़ा अच्छा है। गरम, इसका तासीर गर्म होता है। जुकाम हो, खांसी हो, बच्चों को सूजी का शीरा है। सबसे पहले हम 1 चम्मच जो है वो देसी घी का डाल देंगे। आपके पास जो भी हो अवेलेबल आप वही डाल दें। हाँ जी, हाँ सूजी बस बनाने लगी। ये देखें मैंने डाल दिया है। ठीक है, अब इसमें हम जैसे ही ये गर्म होगी हम इसमें सूजी डाल देंगे। घी गर्म हो गया है तो अब हम इसमें सूजी को डाल देंगे और सूजी को फ्राई कर लेंगे अच्छा सा। और जैसे ही सूजी का कलर चेंज हो जाए और अच्छी अच्छी स्मेल जो है भुनी हुई सूजी की तरह आना शुरू हो जाएगी, तो हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। चलें जी, तो अब हम 1 इलायची भी डाल देंगे। ठीक है, ताकि इससे जो है उसकी खुशबू बहुत अच्छी सी आएगी। ये देखें सूजी का कलर हमारा चेंज हो गया है। अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। आप चाहें तो शीरा भी बना के ऐड कर लें। तो मैं इसमें 3 चम्मच चीनी के ऐड करूँगी। साथ ही मैं इसमें जो है वो पानी आप बॉईल करके पानी डाल दें। तो शीरे जितना पतला होगा उतना ही ये अच्छा होगा। ठीक है, सूजी की तरह इसको नहीं बनाना, इसको पतला पतला बनाना है। जितना ये पतला होगा इसका तासीर उतना ही गर्म और बच्चों के लिए अच्छा होगा। वो चम्मच के साथ जब वो पियेंगे ना तो खांसी, मेरी खुद भी बड़े दिनों से खांसी है लेकिन ठीक ही नहीं हो रही। चलें तो ये देखें पिस्ते और बादाम साथ में कूट लिए हैं हमने। हाँ ना, तो और ये देखें शीरा जो है हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसको मज़ीद थोड़ा सा और करवाएंगे और इसके अंदर डाल देंगे। ये बहुत अच्छा होता है सर्दियों में बच्चों के लिए, खासकर नलाया आज बच्चों को, तो मैंने कहा जल्दी जल्दी से बच्चों को शीरा भी दे दें इसी तरह का सूजी का। वैसे इनको पसंद भी बड़ी है सूजी, हर हालत में जैसे भी हो ये खा लेते हैं जल्दी। तो इसको हम ऐड कर लेंगे बीच में। बच्चों के साथ किचन में आ गए। चलें जी, जैसिका चम्मच चला दो। आज हमारी हेल्प जो है वो हमारा जो हमें करी असिस्टेंट है हमारी जैसिका बलोच है। ठीक है, ठहर जा बेटे, बस हो गया। चल जैसिका इधर को भी चम्मच चलाने दे, तू भी चम्मच चला ले, तू ना रह जा। चल अब शीरा हमारा हो गया तैयार। तो अब हम इसको सर्व करते हैं और बच्चा पार्टी को देते हैं। आप भी ज़रूर बनाइएगा बच्चों के लिए, बड़ों के लिए। ठीक है, खांसी में, ज़ुकाम में बड़ा मुफीद है। इसी तरह का पतला पतला आप बच्चों को दें। ठीक है, बड़ा फ़ायदेमंद है। तो जाने से पहले वही बात, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, फ्रेंड और फैमिलीज़ के साथ शेयर कर दें और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलिएगा, क्योंकि आने वाली हर नई वीडियो इससे सबसे पहले आपको मिलेगी। तो शनाया, हलवा किसने खाना है? पफ़ी ने। पफ़ी भी साथ साथ किचन में आया हुआ है। पफ़ी ने भी कुछ खाना पीना है। चले जी, तो बच्चों को देते हैं हलवा और आपसे लेते हैं इजाज़त। बाय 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 बाय, खुदा हाफिज़। चले जी, बाय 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 बाय। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, ठंड बहुत ज़्यादा है।